कॉमरेड बलवान पूनिया राजस्थान के एक प्रमुख किसान नेता और राजनीतिज्ञ हैं। वह भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, मार्क्सवादी (सीपीआई-एम) के सदस्य हैं और किसानों व आम जनता के मुद्दों को जोरदार ढंग से उठाने के लिए जाने जाते हैं। यहाँ उनके बारे में एक संक्षिप्त कहानी दी गई है। कॉमरेड बलवान पूनिया, किसानों की बुलंद आवाज़।